कि जिंदगी में जो भी हो जाने दो यार। किसी भी चीज या इंसान को पकड़ के नहीं बैठना है। किसी ने दिल दुखाया तुम्हारा, किसी ने ऐन मौके पे साथ नहीं निभाया तुम्हारा, तो कोई बात नहीं, जाने दो। जो साथ चले उसे साथ लेते चलो, और जो साथ ना चलना चाहे उसे जाने दो।